स्नोरिंग की समस्या, जिसको हिंदी में खर्राटा लेना बोलते हैं, वो अपने समाज में बहुत ही कॉमन समस्या है। यूजुअली ये पैथोलॉजिकल नहीं होता है, लोगों को ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करता है, लेकिन स्नोरिंग या खर्राटे की आवाज़ अगर बहुत ज़्यादा हो तो आसपास के लोगों को या साथ में रहने वाले लोगों को डिस्टर्बेंस होती है। स्नोरिंग का प्रॉब्लम, खर्राटे का प्रॉब्लम अगर बहुत पुराना है या बहुत साल से हो रहा है तो ये अपने शरीर को भी प्रभावित करता है। साधारणतः ये हार्ट को प्रभावित करता है, लंग्स को भी कुछ हद तक प्रभावित करता है। स्नोरिंग का कारण अगर देखें तो ये नाक से शुरू होता है और गले तक जाता है। नाक से शुरू करें तो नाक की हड्डी का बढ़ना या टेढ़ा होना, नाक में मांस का बढ़ना, साइनस में प्रॉब्लम होना, पॉलिप होना कॉमन है। इसके अलावा अगर गले की तरफ देखें तो टॉन्सिल का बड़ा रहना, बच्चों में एडिनॉइड्स का रहना और उम्रदराज लोगों में या एडल्ट्स में तालू का एबनॉर्मल रहना स्नोरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। कुछ लोगों में जिनका वजन ज़्यादा है तो तालू के लेवल पे या जीभ के पिछले वाले पोर्शन के लेवल पे भी स्नोरिंग का कारण देखा जाता है। तो किसी को अगर खर्राटे लेने की समस्या है और वो बहुत दिन से है तो वो अपने ईएनटी विशेषज्ञ को मिल सकते हैं, दिखा सकते हैं। ईएनटी विशेषज्ञ ये देखता है कि स्नोरिंग का जो आवाज़ है वो किस लेवल से निकल रहा है। वो लेवल नाक भी हो सकता है, साइनस भी हो सकते हैं, तालू भी हो सकता है, जीभ का पिछला हिस्सा भी हो सकता है और गले के कुछ स्ट्रक्चर भी उसके लिए उत्तरदायी हो सकते हैं। तो स्नोरिंग के समस्या को सही रूप से अगर ठीक करना है तो उसके लिए कुछ टेस्ट की ज़रूरत होती है। उस टेस्ट में सबसे पहले तो हम लोग स्लीप एंडोस्कोपी कराते हैं। स्लीप एंडोस्कोपी में नेचुरल स्लीप जैसा एक सिचुएशन क्रिएट किया जाता है जिसमें पेशेंट को कुछ दवा दे के सुलाया जाता है और एंडोस्कोपिकली हम लोग नाक में और गले में और गले के नीचे की तरफ वाले पोर्शन में उस एरिया को चिन्हित करना चाहते हैं कि हाँ, ये आवाज़ या खर्राटे लेने की जो समस्या है, इसकी जो आवाज़ है वो कहाँ से निकल रही है, किस स्ट्रक्चर से निकल रही है। तो 3-4 लेवल का ऑब्स्ट्रक्शन हमने बताया वो कॉमन है और उस लेवल पे हम लोग कारण को पता कर सकते हैं। अगर कारण पता चल जाता है तो कुछ सर्जरी हैं, कुछ सर्जरी तो डे केयर सर्जरी होते हैं और कुछ सर्जरी में 1-2 दिन रहना भी पड़ता है, तो वो सर्जरी करके उससे निजात पाया जा सकता है। इसके अलावा और भी कुछ टेस्ट हैं जिनको स्नोरिंग में कराया जाता है अगर कुछ लक्षण और होते हैं तो, और उसको हम लोग ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया या ओएसए बोलते हैं। तो वो थोड़ा सा डिफरेंट सिचुएशन होता है। उस सिचुएशन में हम लोग कुछ और टेस्ट कराते हैं और टेस्ट से ये पता करते हैं कि हाँ, ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया या स्नोरिंग है कि नहीं, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है कि नहीं। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया अगर है तो उसका थोड़ा सा डिफरेंट ट्रीटमेंट गाइडलाइन होता है। उसमें यूजुअली हम लोग पेशेंट को पहले कुछ मशीन प्रोवाइड कराते हैं और वो मशीन बेसिकली ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है या हाई फ्लो ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है, हाई फ्लो एयर प्रोवाइड करता है, जिससे पेशेंट को सांस लेने की जो तकलीफ़ है उसमें इजाफा मिलता है, उसमें फ़ायदा होता है। उसके अलावा कुछ सर्जरी भी हैं जिसमें हम लोग सर्जरी करके और उस ओएसए को ठीक कर सकते हैं। तो स्नोरिंग का प्रॉब्लम या खर्राटे का प्रॉब्लम या ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया जैसा लक्षण अगर किसी को है तो वो ईएनटी विशेषज्ञ को मिल सकते हैं या वैसे हॉस्पिटल जहाँ पे इस तरह के फैसिलिटी हैं वहाँ पे मिल सकते हैं और खर्राटे लेने की समस्या से समाधान निकाला जा सकता है।